चार्ल्स ओसबोर्न नाम के व्यक्ति ने एक अनोखा विश्व रिकॉर्ड बनाया, लगातार 68 साल तक हिचकी लेने का। ये रिकॉर्ड 1922 से 1990 तक चला। पहले हफ्ते में उनकी हिचकी की दर 40 बार प्रति मिनट थी, जो धीरे धीरे कम हुई, लेकिन पूरी तरह बंद होने में 68 साल लग गए। डॉक्टरों को कभी यह पता नहीं चल पाया कि उनकी हिचकी का असली कारण क्या था। ओसबोर्न ने इस अनोखी स्थिति के साथ सामान्य जीवन जीने की कोशिश की, यहाँ तक कि उन्होंने शादी भी की और बच्चे भी पैदा किए।